मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतावरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमोक्षं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये अतुलितबलिधामं हेमशेलाभदेहं दनुजवनकृशानुज्ञानिनामग्रगण्यं सकलगुणनिधानं वानराणामधीशं रघुपतिप्रियभक्तं वातजातं नमामि। सुतस्नेहयितवचनोत संकट परेओ नरेषु सकहो तयाय तो धरहु सिर मेटहु कठिन कलेषु। इधर तो पुत्र का स्नेह है और उधर वचन प्रतिज्ञा। राजा इसी धर्म संकट में पड़ गए। यदि तुम कर सकते हो तो राजा की आज्ञा सुधार करो और इनके कठिन कलेश को मिटाओ। निधरक बैठे कहे कटुबाने निधरक बैठे कहे कटुबाने सुनत कठिनता ते अकुलाने जीभ कमान बचन सरनाना मन हो महिप मृदुलक्ष समाना। कैकई बेधड़क बैठी ऐसी कड़वी वाणी कह रही है जिसे सुनकर स्वयं कठोरता भी अत्यंत व्याकुल हो उठी। जीव धनुष है, वचन बहुत से तीर है और मानो राजा ही कोमल निशाने के समान है। जनु कठोर पनु धरे शरीरु जनु कठोर पनु धरे शरीरु सिखये धनुष विद्या बलबीरो सब प्रसंग रघुपते सुनाई सब प्रसंग रघुपते सुनाई बैठे मन हो तनु धरे निठुराए मन मुसुकाए भानु कुल भानु मन मुसुकाए भानु कुल भानु राम सहज आनंद निधानु बोले बचन विगत सव दूषण मृदु मंजोल जनु बाग विभूषण सुन जननी सोई सुतु बड़ भागी सुन जननी सोई सुतु बड़ भागी जो पे तो मात बचन अनुरागे तनय मातु पितु तो सनेहारा तनय मातु पितु तो सनेहारा दुर्लभ जननी सकल संसारा। इस सारे साज सामान के साथ मानो स्वयं कठोरपन श्रेष्ठ वीर का शरीर धारण करके धनुष विद्या सीख रहा है। श्री रघुनाथ जी को सब हाल सुनाकर वह ऐसे बैठी है मानो निष्ठुरता ही शरीर धारण किए हुए हो। सूर्य कुल के सूर्य स्वाभाविक ही आनंद निधान श्री रामचंद्र जी मन में मुस्कुराकर सब दूसरों से रहित ऐसे कोमल और सुंदर वचन बोले जो मानो वाणी के भूषण ही थे। हे माता सुनो, वही पुत्र बड़भागी है जो पिता माता के वचनों का अनुरागी पालन करने वाला है। आज्ञा पालन के द्वारा माता पिता के संतुष्ट करने वाला पुत्र हे जननी सारे संसार में दुर्लभ है। मुनि गण मिलनु विशेष बन
सब ही भांते तैमोर, तेहे मह पे तो आय सो बहोरे, सम्मत जननी तोर। वन में विशेष रूप से मुनियों का मिलाप होगा, जिसमें मेरा सभी प्रकार से कल्याण है, उसमें भी फिर पिताजी की आज्ञा है और हे जननी तुम्हारी सम्मति है। भरतो प्राण प्रिय पावहि राजू, विधि सब बेधे मोहे सन मुख आजो, जो न जाओ बन ऐसे ओ काजा, प्रथम गणेय मोहे मूढ़ समाजा, सेवहि अरडु कल्पतरो त्यागी, सेवहि अरडु कल्पतरो त्यागी, परिहरे अमृत ले बेसो मांगे, तेउ न पाए यस समो चुकाहि, तेउ न पाए यस समो चुकाहि, देखो बेचारे माँ तो मन माहे। और प्राण प्रिय भरत राज्य पावेंगे। इन सभी बातों को देखकर यह प्रतीत होता है कि आज विधाता सब प्रकार से मुझसे सम्मुख है, मेरे अनुकूल है। यदि ऐसे काम के लिए भी वन को न जाऊं तो मूर्खों के समाज में सबसे पहले मेरी ही गिनती करनी चाहिए। जो कल्प वृक्ष को छोड़कर रैण की सेवा करते हैं और अमृत त्याग कर विष मांग लेते हैं, हे माता तुम मन में विचार करके देखो, वे महामूर्ख भी ऐसा मौका पाकर कभी न चूकेंगे। अम्ब एक दुख मोहे बेसेसी, अम्ब एक दुख मोहे बेसेसी, निपट बेकल नर नायक को देखे, थोड़ी ही बात पितहि दुख भारी, थोड़ी ही बात पितहि दुख भारे, होते पैते ते न मोहे मह तारे, राओ धीर गुण ददया गाधो, भामोहे ते कछु बड़ अपराधो, जाते मोहे न कहत कछुराओ, जाते मोहे न कहत कछुराओ, मोरे शपथ तोहे कहो सत्य भाओ। हे माता मुझे एक ही दुख विशेष रूप से हो रहा है, वह महाराज को अत्यंत व्याकुल देखकर। इस थोड़ी सी बात के लिए ही पिताजी को इतना भारी दुख हो। हे माता मुझे इस बात पर विश्वास नहीं होता, क्योंकि महाराज तो बड़े ही धीर और गुणों के अथाह समुद्र हैं। अवश्य ही मुझसे कोई बड़ा अपराध हो गया है, जिसके कारण महाराज मुझसे कुछ नहीं कहते। तुम्हें मेरी सौगंध है माता, तुम सच सच कहो। सहज सरल रघुबर बचन, कुमते कोटिल कर जान, चलए जोंक जल बक्रगते, यद्यपि सलेलो समान। रघुकुल में श्रेष्ठ श्री राम जी स्वभाव से ही सीधे वचनों की दुर्बुद्धि के की टेढ़ा ही करके जान रही है। जैसे यद्यपि जल समान ही होता है, परंतु जोंक उसमें भी टेढ़ी चाल चलती है।